हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस प्यारे से चैनल में जिसका नाम है टेक्नोलॉजिकल गर्ल। मेरी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि क्या आपके भी फ़ोन के अंदर साउंड प्रॉब्लम आ रही है, मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस परेशानी को आप किस तरीके से सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। इसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग पर चले जाना है। यहाँ पर आपको साउंड से रिलेटेड ऑप्शन ढूंढ लेना है और उस पर क्लिक कर देना है। अगर आपके साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको देखना चाहिए आपका फ़ोन साइलेंट पे नहीं हो, वाइब्रेट पे भी नहीं हो, रिंग पे हो। जैसे ही रिंग पे होगा तो वॉल्यूम अपने आप ये सभी वॉल्यूम्स को आप बढ़ा सकते हैं, नोटिफिकेशन बढ़ा सकते हैं, अलार्म का बढ़ा सकते हैं, इन सभी को बढ़ा दें आप। तो इससे क्या होगा कि आपकी साउंड की जो भी परेशानी हो रही थी काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। देखिए, कभी कभी हमारे फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब भी ऑन होता है। अगर ये सेटिंग आपके ऐसे ऑन थी तो भी साउंड की प्रॉब्लम आ सकती है, तो इसको पूरी तरीके से ऑफ़ ही रखें और बैक आ जाएं। आपको अगर ये सेटिंग यहाँ नहीं मिल रही है तो आप जैसे ही स्क्रॉल करते हैं तो आपको यहाँ से डायरेक्टली भी ये सेटिंग मिल सकती है। आपकी सारी मीडिया जब आप चालू कर देते हैं तो आपकी साउंड की प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। तो वीडियो अच्छी लगे तो गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, टेक केयर।